हेलो गुड इवनिंग दोस्तों। तो कैसे हो आप लोग। मैं आपका दोस्त आलोक और आज मैं आप सभी का स्वागत करता हूं वेंट एंड वाइटल यूट्यूब एकेडमी पे। आज का जो टॉपिक हम लोग करेंगे दोस्तों वो है वेंटिलेटर में कितने तरह के अलार्म्स होते हैं, कौन कौन से अलार्म जो है हमें वेंटिलेटर में जो है सेट करने पड़ते हैं या हमें मिलते हैं, जो हमें पेशेंट के कंडीशन को जो है वो अवेयर कराते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। इससे पहले हम लोग ने लेक्चर कर रखा था कि अलार्म और जितने भी सेफ्टी प्रोटोकॉल्स हैं वो जानने क्यों ज़रूरी है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उनसे क्या क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जा सकते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को। फर्स्ट ऑफ ऑल फंडामेंटल मैंडेट ऑफ अलार्म मैनेजमेंट। तो पर्पस क्या है इसका, क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं वेंटिलेटर का, वेंटिलेटर से एसोसिएटेड अलार्म फेलियर का। तो इसका पर्पस क्या है। तो अलार्म्स एग्जिस्ट टू प्रिवेंट कैटास्ट्रोफिक डेविएशंस लाइक हाइपोक्सिया, बैरोट्रमा, hypoventilation एंड इक्विपमेंट फेलियर। गोल्डन रूल क्या है। तो नेवर साइलेंस एन अलार्म विदाउट आइडेंटिफाइंग द करेक्टिंग द अंडरलाइंग कॉजेज। मीन्स अलार्म जब बज रहा है तो आपको पहले मॉनिटर को देखना है, सेंस करना है कि ये फॉल्स अलार्म है या ट्रू अलार्म है। फॉल्स अलार्म क्या होता है, मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको बतलाया था कि कई बार क्या होता है कि किसी ड्रग को देने से पेशेंट जो का ब्रीदिंग रेट बढ़ गया या फिर पेशेंट में हाइपोक्सिया हो रहा है या पेशेंट में किसी और तरह के चेंजेस आ रहे हैं, तो वो ड्रग से एसोसिएटेड है, कंपनसेटेड है, मतलब खुद ब खुद वो थोड़े देर बाद जो है मिनिमाइज हो जाएगा, या फिर उसको मिनिमाइज करने के लिए आपने कोई अदर ड्रग दे रखा है। तो उस हिसाब से आप अलार्म को जो है क्या कर सकते हैं, रीशेड्यूल कर सकते हैं या उसे साइलेंट कर सकते हैं या फिर उसे मॉडिफाई कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है 3 जोन्स ऑफ अलार्म ओरिजिन। तो फर्स्ट जोन में जो है एक हो गया हमारा पेशेंट से रिलेटेड। तो पेशेंट से रिलेटेड अलार्म कब बजेगा, जब पेशेंट में ब्रोंकोस्पाज्म होगा, न्यूमोथॉरेक्स होगा, सेक्रीशंस आएंगे, पेशेंट वेंटिलेटर एसिंक्रोनी होगा या मिसमैच होगा। सेकंड जोन है हमारा इंटरफेस का, यानी कफ में कोई लीकेज है, सर्किट में कोई डिस्कनेक्शन है, ट्यूब जो है ईटी ट्यूब लगा है वो किंक कर गया है, या फिर वाटर एक्यूमुलेशन जो है सर्किट में हुआ है या ईटी ट्यूब में हुआ है। तो ये इंटरफेस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है। जोन थर्ड में जो है हमारे मशीन रिलेटेड जो है प्रॉब्लम आते हैं, जैसे वेंटिलेटर का पावर फेलियर हो गया, हार्डवेयर एरर हो या फिर ऑक्सीजन पाइपलाइन फॉल्ट हो। ठीक है, तो ये मशीन एरर हो गया। तो सोर्स ऑफ जनरेशन ऑफ अलार्म जो है यही है कि किस कारण से जो है अलार्म बज रहा है। आइदर पेशेंट से रिलेटेड कोई कारण है या फिर इंटरफेस से रिलेटेड कोई कारण है या फिर मशीन रिलेटेड कोई कारण है। तीनों कारणों को आपने डिटेल से जाना। अब आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट है एयरवे प्रेशर एनोमलीज। तो कह रहा है कि एयरवे में अगर हाई प्रेशर हो, ठीक है, ट्रिगर व्हेन एयरवे प्रेशर एक्सीड्स प्रीसेट लिमिट। मतलब जो भी आपने प्रीसेट आप देखे होंगे, जो हमारा वेंटिलेटर होता है उसमें प्रीसेट वॉल्यूम होता है और प्रीसेट प्रेशर होता है। ठीक है, ये दोनों प्रीसेट हमारे रहते हैं। तो कह रहा है कि अगर जो प्रीसेट हमारा प्रेशर है, प्रेशर लिमिट जो है ये हमारे एयरवे में बढ़ रहा है, ठीक है, तो अगर प्रीसेट प्रेशर जो है बढ़ रहा है तो हाई एयरवे प्रेशर आपको देखने को मिलेगा। मैकेनिज्म क्या है, तो इंक्रीज रेजिस्टेंस और डिक्रीज लंग कंप्लायंस। ये क्या करता है, रेजिस्टेंस को इंक्रीज करता है और लंग के कंप्लायंस को क्या करता है, ये डिक्रीज कर देता है। इमीडिएट एक्शन क्या लेना है अगर ऐसा होता है तो आपको, तो पेशेंट को एसेस करना है। सबसे पहले सक्शन, एयरवे को सक्शन करना है और चेक फॉर द किंक्स, मतलब ईटी ट्यूब अगर किंक है तो उसके लिए आपको चेक करना है। नेक्स्ट क्या है, तो लो प्रेशर ट्रिगर व्हेन एयरवे प्रेशर फॉल्स बिलो प्रीसेट लिमिट। मैकेनिज्म देखें तो लॉस ऑफ सर्किट इंटीग्रिटी, लीक्स और डिस्कनेक्शन देखने को हमें मिलेगा। इमीडिएट एक्शन हम क्या ले सकते हैं, तो रिकनेक्ट सर्किट
इन्फ्लेट इट कफ और चेक फॉर एक्सीडेंटल एक्सटुबेशन। तो लो प्रेशर हो तब हमें क्या करना है हमें पता चल गया, और हाई प्रेशर है तब हमें क्या करना है हमें पता चल गया। नेक्स्ट स्टेप जो है वो क्या है, हाई प्रेशर अलार्म। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो हाई प्रेशर अलार्म क्या है, तो पीक एयरवे प्रेशर जब इंक्रीज करेगा और उसके साथ साथ टाइडल वॉल्यूम जो हमारा डिक्रीज करेगा। क्या करेगा, पीक एयरवे प्रेशर इंक्रीज करेगा और टाइडल वॉल्यूम हमारा डिक्रीज करेगा। ये कब होगा दोनों सिनेरियो, ये दोनों सिनेरियो होगा जब हाई प्रेशर अलार्म जो बजना शुरू होगा। अब पेशेंट से रिलेटेड कारण क्या है हाई प्रेशर अलार्म बजने का, तो ब्रोंकोस्पाज्म है, सेक्रीशन म्यूकस प्लग है, और कफिंग है या ईटी ट्यूब बाइट कर लिया पेशेंट ने, न्यूमोथोरेक्स है, पल्मोनरी एडिमा है, या डिक्रीज कंप्लायंस, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम है हमारे पेशेंट को। नेक्स्ट इक्विपमेंट कॉजेज क्या हो सकता है, तो ईटी ट्यूब किंग कर गया हो, वाटर इन द ब्रीदिंग सर्किट, ऑब्स्ट्रक्टेड एचएमई फिल्टर हो, है ना, हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंज फिल्टर जो है वो ऑब्स्ट्रक्टेड है। नेक्स्ट क्लोज एक्सपायरेटरी वाल्व क्लोज हो और सर्किट ऑब्स्ट्रक्शन हो, तो इसके वजह से ये इक्विपमेंट के वजह से जो है हाई प्रेशर अलार्म जो है हमारा बजना शुरू होगा। नेक्स्ट है वॉल्यूम एंड फ्लो डायनेमिक्स। अगर हम देखें तो ये क्या है हमारा वॉल्यूम एंड फ्लो डायनेमिक्स की बात करें तो कह रहा है कि लो टाइडल वॉल्यूम कॉजेज क्या होता है, एयर और सर्किट और कफ लीक हो सकता है, न्यूमोथोरेक्स हो सकता है, फाइटिंग द वेंटिलेटर। नेक्स्ट है हाई टाइडल वॉल्यूम कॉजेज एक्सेसिव इंस्पायरेटरी प्रेशर, लीक कंपनसेशन ईदर्स और डीप स्पॉन्टेनियस ब्रेथ जो है आपको देखने को मिल सकता है। मिनट वेंटिलेशन निकालने का जो फॉर्मूला है आप जानते हो, रेस्पिरेटरी रेट को हम टाइडल वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हमारा मिनट वेंटिलेशन मतलब एक मिनट में कितना जो वॉल्यूम है वो पेशेंट ले रहा है एयर का। नेक्स्ट है लो मिनट वेंटिलेशन में क्या होगा, अगर मिनट वेंटिलेशन लो है तब क्या होगा, इसके कारण क्या है, तो इसका कारण है एपनिया, लो रेस्पिरेटरी रेट, लो टाइडल वॉल्यूम और रेस्पिरेटरी डिप्रेशन। एक्शन क्या है, तो एक्शन में आप क्या कर सकते हो, तो स्टिमुलेट द पेशेंट को स्टिमुलेट कर सकते हो और इंक्रीज सपोर्ट, पेशेंट तक सपोर्ट जो है वो बढ़ा सकते हो। हाई मिनट वेंटिलेशन की बात करें तो कॉजेज एंजाइटी, पेन, फीवर, मेटाबॉलिक एसिडोसिस। एक्शन क्या लेना है आपको, तो ट्रीट द अंडरलाइंग कॉजेज, किस कारण से ये सारी चीज़ें हो रही हैं उसको आपको ट्रीट करना है, साथ में अगर एसिडोसिस है तो उसे करेक्ट करना है और एडिक्वेट सिडेशन जो है पेशेंट को देना है ताकि मिनट वेंटिलेशन जो है पेशेंट का बैलेंस हो सके। नेक्स्ट है डिस्टर्बेंसेज इन रेस्पिरेटरी रिदम। अगर सांस लेने के रिदम में कोई डिस्टर्बेंसेज हैं तो आप क्या करोगे, तो फर्स्ट है एपनिया अलार्म, ट्रिगर बाय 10 to 20 सेकेंड ऑफ नो स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग। अगर पेशेंट ने खुद से सांस नहीं लिया, ठीक है, स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग का मतलब पेशेंट ने अगर खुद से एफर्ट नहीं लगाया तो 10 to 20 सेकेंड में क्या होगा, एपनिया अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा। कॉजेज इंक्लूड सिडेशन, सीएनएस डिप्रेशन, न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेज और रेस्पिरेटरी अरेस्ट। एक्शन आपको क्या लेना है इस समय, क्या पेशेंट को हेल्प प्रोवाइड करना है, तो बिगिन बैकअप वेंटिलेशन इमीडिएटली। नेक्स्ट है हाई रेट, मतलब जो हमारा थ्रेशोल्ड है उससे ज़्यादा रेट होगा तब, ड्राइवन बाय पेन, एंजाइटी, फीवर, हाइपोक्सिया और एसिडोसिस। एक्शन आपको क्या लेना है, तो ट्रीट अंडरलाइंग कॉजेज। लो रेट होगा तो क्या करना है, तो ड्राइव बाय एक्सेस सेडेशन, सीएनएस इंजरी और फटीग। एक्शन आपको क्या लेना है, तो सपोर्ट द वेंटिलेशन। नेक्स्ट है ऑक्सीजनेशन एंड इंड एक्सपायरेटरी प्रेशर की बात करें तो कह रहा है कि जो आपका FiO2 एनोमलीज है यानी फ्रैक्शनल इंस्पायर्ड ऑक्सीजन कंसंट्रेशन जो है वो कब लो होगा, तो सिग्निफाइज पाइपलाइन डिस्कनेक्शन, एम्प्टी सिलेंडर और ब्लेंडर फॉल्ट।
हाई कब होगा तो कैरी सीवियर रिस्क ऑफ ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी एंड एब्जॉर्प्शन एटेलेक्टेसिस। पीप एनोमलीज की बात करें तो लो पीप कब होगा तो सिग्निफाइज सर्किट लीक और कफ लीक। हाई पीप कब होगा तो इंडिकेट ऑटो पीप। पॉजिटिव इन द एक्सपायरेटरी प्रेशर इसका फुल फॉर्म होता है। एक्सपायरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन, ब्रोंकोस्पाज्म, डेंजरस एयर ट्रैपिंग। एक्शन क्या करना है तो इंक्रीज एक्सपायरेटरी टाइम एंड ट्रीट ऑब्स्ट्रक्शन। नेक्स्ट वन इज क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें और सिस्टम अलर्ट्स की बात करें तो आपको गैस सप्लाई फेलियर को ध्यान में रखना है कि गैस सप्लाई फेलियर ना हो। लो O2 और एयर प्रेशर, एम्प्टी सिलेंडर और वाल्व पाइपलाइन फेलियर। एक्शन क्या लेना है आपको तो स्विच टू बैकअप सिलेंडर और नोटिफाई बायोमेडिकल टीम इफ एनी वाल्व पाइपलाइन फेलियर अकर। ठीक है। नेक्स्ट है पावर अलर्ट की बात करें तो एसी अल्टरनेटिव करंट इलेक्ट्रिसिटी फेलियर और बैटरी लो। एक्शन क्या लेना है तो आपको कनेक्ट एसी पावर लाइन इमीडिएटली और स्विच ऑन अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। यूज मैनुअल एम्ब्यू बैग इफ नेसेसरी, मतलब अगर पावर फेलियर हो गया तो वेंटिलेटर तो आपका स्विच ऑफ हो जाएगा, तो कोई गैसेज वहां से ट्रांसफर नहीं होगी, तो आपको क्या नीडेड तो एम्बू बैग से जो है नेसेसरी वेंटिलेशन देना है जब तक आपको नया वेंटिलेटर आपके पास ना आ जाए जो चार्ज हो, या फिर जब तक आपके पास इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई ना आ जाए। सिस्टम फेलियर की बात करें तो सॉफ्टवेयर और इंटरनल हार्डवेयर और सेंसर माल फंक्शन की वजह से भी जो है वेंटिलेटर ठप पड़ सकता है, यूज में नहीं ला सकते आप। एक्शन की बात करें तो री स्टार्ट इफ अप्रोप्रिएट और शिफ्ट पेशेंट टू अनदर वेंटिलेटर। नेक्स्ट वन इज सर्किट इंटेग्रिटी एंड ऑब्स्ट्रक्शन पाथवे की बात करें तो इसमें आपको लीक अलार्म देखने को मिलता है, ऑब्स्ट्रक्शन अलार्म देखने को मिलता है और हाई एक्सेल्ड वॉल्यूम देखने को मिलता है। तो लीक अलार्म में कैन ट्रिगर लो एक्सेल वॉल्यूम, कॉमन साइड्स आर ईटी ट्यूब कर्व रप्चर और लूज कनेक्शन और सर्किट डैमेज। एक्शन क्या है तो इंस्पेक्ट इंटायर ब्रीदिंग सर्किट। ऑब्स्ट्रक्शन अलार्म तो किसी तरह का वाटर एक्यूमुलेशन हो गया, कंडेंसेशन हो गया है ट्यूबिंग में, है ना, वाइड ब्लॉक जो है एब्सेंट है कॉजिंग ट्यूब कंप्रेशन और सिक्रीशन या किंकिंग हो सकता है ट्यूब में। एक्शन क्या करना है तो जो भी एक्सेस वाटर है उसे ड्रेन आउट करना है, स्ट्रेटन ट्यूबिंग और सक्शन। हाई एक्सेल वॉल्यूम तो ट्रिगर बाय रॉन्ग सेटिंग और एक्सेस स्पॉन्टेनियस एफर्ट ऑफ द पेशेंट। नेक्स्ट है पेरिफेरल डायग्नोस्टिक की बात करें जिसमें ह्यूमिडिफायर और फ्लो सेंसर्स आते हैं जो हमारे इनहेल्ड गैसेस को सेंस करते हैं। ठीक है, तो इसमें टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी अलार्म्स, है ना, और फ्लो सेंसर अलार्म्स जो है हमारे आते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट है द प्रायोरिटी डायग्नोस्टिक फ्रेमवर्क। डोप अप्रोच क्या है तो फर्स्ट है डिस्प्लेसमेंट, ट्यूब जो है आपका डिस्प्लेस हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट है ऑब्स्ट्रक्शन, ट्यूब में जो है वो क्या हो गया है या एयरवे में जो है वो क्या हो गया है, ऑब्स्ट्रक्शन हो गया है या ट्यूब किंग कर गया है ना, तो उसमें से आपको जो हेवी सिक्रीशंस होंगे उनको हटाने होंगे। नेक्स्ट है न्यूमोथॉरेक्स, तो चेस्ट एक्सेस करना है, मूवमेंट को, सिमेट्री को, डिकम्प्रेशन को और ट्रीट इमीडिएटली इफ प्रेजेंट। द लास्ट वन इज इक्विपमेंट फेलियर, तो इसमें आपके वेंटिलेटर या सर्किट इंटीग्रिटी या वाल गैसेस सप्लाई या पावर सप्लाई को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है इमीडिएट बेड साइड एक्शन प्रोटोकॉल की बात करें तो जो भी एक्शन प्रोवाइडर होगा उसको क्या ध्यान में रखना है कि कोई भी डिफिकल्ट सिचुएशन हो आपको घबराना नहीं है, स्टे काम, डू नॉट इग्नोर और ब्लाइंडली साइलेंस द अलार्म। सेकेंड स्टेप इज लुक एट द पेशेंट फर्स्ट देन द वेंटिलेटर सेकेंड, मतलब पहले अगर किसी तरह का फेलियर होता है तो आपको पेशेंट की ओर देखना है, सेकेंड में आपको वेंटिलेटर की ओर देखना है। एक्सेस एबीसी एयरवे ब्रीदिंग सर्कुलेशन एंड चेक ईटी ट्यूब पेटेंसी, ईटी ट्यूब में कोई डिफिकल्टी तो नहीं है ना, वो अपने जगह पे सही तरीके से फिक्स और प्लेस है कि नहीं। चेक ब्रीदिंग सर्किट
for leak, kink or water. Verify O2 and settings. Next step is decision point. Is the ventilator failing or patient rapidly deteriorating? Emergency action क्या है? तो disconnect the ventilator immediately. Begin manual ventilation with the ambu bag and 100% oxygen source कनेक्ट करके while calling for the help. मतलब जब तक कोई मदद अब तक नहीं आ जाता, नया वेंटिलेटर नहीं आ जाता, तब तक आप क्या करोगे? आपने एम्बू बैग में जो है ऑक्सीजन सोर्स लगा के आप 100% ऑक्सीजन जो है पेशेंट तक पहुंचाने का प्रयास करोगे. नेक्स्ट है द क्विक रिस्पॉन्स चीट शीट जो है वो क्या है? तो एपनिया कब ट्रिगर होगा, है ना? जब स्पॉन्टेनियसली पेशेंट ब्रीथ नहीं करेगा, है ना, और टाइम जो है आपके 10 से 20 सेकंड के से ज़्यादा हो जाए. इमीडिएट 5 सेकंड एक्शन क्या लेना है आपको? तो इनिशिएट बैकअप वेंटिलेशन इंस्टेंटली. हाई प्रेशर की बात करें तो पीक प्रेशर स्पाइक, इसमें आपको करना क्या है? एक्शन क्या नीडेड है? सक्शन, उसके बाद अनकिंक द ट्यूब और रूल आउट न्यूमोथोरैक्स. सिस्टम और पावर फेल की बात करें तो हार्डवेयर फॉल्ट हो सकता है या ब्लैकआउट हो सकता है. आपको एसी कनेक्शन लाइन देखना है और मैनुअल एम्बू बैग देखना है. गैस फेलियर की बात करें तो एम्प्टी ऑक्सीजन और स्विच टू बैकअप सिलेंडर, स्विच वाल पाइपलाइन. डिस्कनेक्शन की बात करें तो टोटल प्रेशर लॉस हो सकता है और रिकनेक्ट ट्यूबिंग और चेक ईटी ट्यूब कफ. ट्रीट द पेशेंट नॉट द मॉनिटर. मतलब हमें पेशेंट को जो है ख्याल रखना है, पेशेंट तक कोई हार्म ना पहुंचे, किसी तरह की डिफ़िकल्टी ना हो. हमें मॉनिटर को सही करने नहीं बैठना है. हमें अगर मॉनिटर हमारा ख़राब भी होता है तो हम दूसरा मॉनिटर लाके पेशेंट तक जो है अच्छी सुविधा मुहैया कराइए, अच्छा स्वास्थ्य मुहैया कराइए. यही एक ओटी टेक्नीशियन, एक अच्छे डॉक्टर, एक अच्छी नर्स का जो है वो कर्तव्य है. तो अपने कर्तव्यों का अच्छे से निर्वहन कीजिए, पढ़ाई कीजिए और खूब अच्छे मार्क्स लाइए. अपना ख्याल रखिए. मिलते हैं दोस्तों नए लेक्चर वीडियो में. बाय.